रिएक्शन वीडियो बनाना है, तो लेट्स गो। माशाल्लाह बाइक चेक करें। सो लेट्स गो। रास्ता देना भाई साहब। रिएक्शन चेक करें। भाई जान जाओ, आपको ज़रा ज़्यादा जल्दी है। हैव अ सेफ फ्लाइट। माशाल्लाह। रिएक्शन चेक करें। भाई जान आगे देखें। वाओ वाओ वाओ। डोंट ट्राई दिस एट होम। बच्चों के रिएक्शन चेक करें। माशाल्लाह। इतना खुश हो रहा बच्चा, माशाल्लाह। हेलो प्यारे। ओके ओके। इधर बना। रिएक्शन चेक करें। माशाल्लाह। नाइस नाइस। How are you? हमारी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, जो कि आई थिंक सो एशिया की सेकंड यूनिवर्सिटी में आती है, बिगेस्ट। हाउ आर यू? हेलो।
अल्लाह आपको भी देगा इंशाल्लाह। यार क्या कर, चलो इट्स ओके। तो ये रास्ता नहीं देते, खुद रास्ता लेना पड़ता है, लाइक ऐसे। ओके अच्छा, तो मैंने कहना था एक और चीज़। हमने ना एक छोटा सा पिद्दा सा, बस इतना सा मीट एंड ग्रीट रखना है, जिसमें तुम 10 लोग होंगे। वो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दीजिएगा, तो मैं देखूंगा कि कितने लोगों के मैसेजेस आए हैं। उनमें से मैं 10% सेलेक्ट करूंगा। 10 बंदे सेलेक्ट करने के बाद उनको मैं लोकेशन बता दूंगा, तो हम फिर वहाँ थोड़ी देर मिल लेंगे। क्योंकि कोरोना चल रहा है, तो प्रिकॉशन सारी लेके आना है। मास्क तो लाजिम पहनना, और नो हैंड शेकिंग ब्रो, क्योंकि हमें सब रूल्स फॉलो करने चाहिए। बाकी इंशाल्लाह मीट एंड ग्रीट किसी और दिन बड़ा रख लेंगे। हेलो अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाई जान आपके? हाय, और क्या हाल चाल है? सब ठीक है? लोग तो दिल ही दिल में गुस्सा करते होंगे, क्योंकि कुछ लोग होते हैं बुजुर्ग लोग, उनको ऊंची आवाज़ नहीं पसंद। यार MG बड़ी प्यारी गाड़ी है, क्रश है मुझे MG पे। इसका जो इंटीरियर है क्या ही कहने। आप लोगों को मैंने एक चीज़ दिखानी थी, ये चेक करें माशाल्लाह। ये चेक करें माशाल्लाह। आई लव फैसलाबाद, कितना प्यारा। ओके सो लेट्स गो। ये रोड के लिए इधर अपना बाइक होगा स्लिप, तो हमें यहाँ ध्यान से जाना चाहिए। कैसे हो बच्चे?
जी सही बंदे का रिएक्शन लेना है ना तो फुल थ्रोटल देना उसके पास जाके। मगर ये गलत चीज़ है, अगले बंदे को इतना डराना नहीं चाहिए।